तो हेलो दोस्तों, आज मैं अपने सब बाट को फ्रूट दे रहा था। तो देखो, यह तरबूज है, पेपे है, प्यारा है, सब दे रहा था। पहले मैंने मेरा एक ब्रीडिंग पेयर सन है उसको दिया, देख सकते हो आप। तो ये बाट के लिए बहुत हेल्दी होता है। तो मैंने पहले अपने, ये बहुत अच्छा ब्रीडिंग पेयर है, एक एडल्ट हो चुका है। तो अब मैं लॉरी को लॉरी फूड दिया, वो लॉरी फूड खा रहा है। ये येलो कलर लॉरी है, देख सकते हो आप, दो है। ये भी हैंड फीडिंग है, छोटा बच्चा फुल टेम है। ये कुनूर का हैंड फीडिंग बेबी है, सब इसको भी खाना दे रहा था। ये बहुत सारा बेबी है, रेड फैक्टर में है।